दोस्तों अगर आपके आईफोन में आवाज़ जो है वो कम आ रही है, ठीक है, आप कुछ भी प्ले कर रहे हैं बहुत कम आवाज़ आ रही, तो आप इसको कैसे फिक्स करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। ओके, सबसे पहले आप क्या करिए, आप ये जो साइड में वॉल्यूम बटन्स होती हैं इनको दबा करके देख लीजिए कि कहीं वॉल्यूम आपने कम तो नहीं कर रखा है। यहाँ पे देख लीजिए, जैसे ये देखिए इतना कम है। अब हो सकता है आपने ध्यान नहीं दिया वॉल्यूम बढ़ाने का और आप प्ले कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि आवाज़ कम आ रही है, तो वॉल्यूम यहाँ से तेज करिए, ठीक है, फुल कर लीजिए तो अब बहुत तेज आने लगेगी आवाज़, या फिर जितना चाहिए उतना रख लीजिए, ठीक है। तो ये देखिए ऐसा तो नहीं कम पे चला रहे थे तो ज़्यादा कर लीजिए, आपकी प्रॉब्लम सही हो जाएगी। इसके अलावा आप जाएंगे आईफोन की सेटिंग्स में। ओके, सेटिंग्स में मिलेगा इस टाइप का इंटरफेस, यहाँ पर करेंगे क्लिक साउंड्स एंड हैप्टिक्स पे, और इस पर क्लिक करने के बाद ये रिंगटोन वाली जो साउंड है इसको भी आप देख लीजिए कम तो नहीं है। अगर कम होगी तो रिंगटोन कोई फ़ोन आएगा तो आपके में स्लो सुनाई पड़ेगी, तो इसको भी आप फुल कर दीजिए या जितना चाहिए उतना रख लीजिए। ओके, पहले तो आप ये दोनों चीज़ें चेक करिए, देखिए आपकी इससे प्रॉब्लम सही हुई या नहीं। सही हो जाती है तो ठीक है, अगर प्रॉब्लम नहीं सही हुई तो आप करिए क्या, आप देख लीजिए आपके में ब्लूटूथ कनेक्ट तो नहीं है किसी का, ठीक है। आप ये पहले चेक करिए। कई बार होता क्या, मान लीजिए आप नेक बैंड पहने हैं, ठीक है, अब गले में पड़ा है और इससे कनेक्ट भी है आपका, अब आप प्ले कर रहे हैं तो जब आप फुल वॉल्यूम पे यहाँ पे चलाएंगे तो नेक बैंड में जो साउंड होगा वो हल्का हल्का आपको बाहर सुनाई पड़ेगा। अब आपने ध्यान नहीं दिया कि नेक बैंड कनेक्ट है, आप सोच रहे हैं कि हम वॉल्यूम भी फुल है बट साउंड नहीं आ रहा है, तो आप ब्लूटूथ बंद कर दीजिए। अगर कनेक्ट है डिस्कनेक्ट करिए। ये देखिए, इससे भी अगर प्रॉब्लम नहीं सही हुई तो आप क्या करेंगे, आप सिंपली एक बार अपने आईफोन को पावर बटन एंड वॉल्यूम अप बटन दबा करके यहाँ पे स्लाइड टू पावर ऑफ कर देंगे, इससे आपका आईफोन स्विच ऑफ हो जाएगा, और दोबारा से पावर बटन दबा करके चालू कर लेंगे आईफोन को। ओके, देखिए इससे आपकी प्रॉब्लम सही हुई या फिर नहीं। अगर सही नहीं हुई तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ पे करेंगे नीचे की ओर स्क्रॉल, जनरल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करेंगे और देख लेंगे आपके में अगर सिस्टम अपडेट आया हुआ है तो अपडेट कर लीजिए, और उसके बाद चेक करिए आपकी प्रॉब्लम सही हुई या फिर नहीं। अगर अभी भी नहीं सही होती है तो आप एक बार ये देख लीजिए कि आपके में कहीं डस्ट वगैरह तो नहीं घुसी है इसमें, ठीक है। यहाँ पे आप इसमें जो भी स्पीकर है अपना, इसमें देख लीजिए कि अगर डस्ट वगैरह है यहाँ पे या फिर ऊपर साइड, तो आप इसको थोड़ा सा ब्रश वगैरह से जैसे भी आप साफ कर पाएँ साफ कर लीजिए, आपकी प्रॉब्लम हो जाएगी सही। ओके, बट स्पीकर्स पूरे क्रिस्टल क्लियर हैं, कुछ भी डस्ट वगैरह नहीं है, ना ही ऊपर ना ही यहाँ पर, फिर भी आवाज़ नहीं आ रही है, ये सारे स्टेप्स भी कर लिए तब भी कुछ नहीं हुआ, तो आप क्या करेंगे, आप एक बार सिंपली यहाँ पर यहीं पे जनरल में ही नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे, ट्रांसफर और रीसेट आईफोन पे क्लिक करेंगे, रीसेट पे क्लिक करेंगे और रीसेट ऑल सेटिंग्स पे क्लिक करके यहाँ पे पासकोड डाल करके अपना फर्दर प्रोसीड कर लीजिए और अपनी सेटिंग्स को जो है वो रीसेट कर दीजिए। इससे आपका कोई डाटा नहीं डिलीट होगा बट आपकी सारी सेटिंग्स जो है वो रीसेट हो जाएंगी, और उसके बाद देखिए आपकी प्रॉब्लम सही हुई या फिर नहीं। अब अगर अभी भी नहीं सही हुई तो आप जो है सिंपली जा करके एप्पल जो है सर्विस सेंटर में दिखा सकते हैं कि कोई हार्डवेयर इशू ही तो नहीं आ गया है, क्योंकि नॉर्मल कोई भी समस्या होगी, प्रॉब्लम होगी तो इतने सारे स्टेप्स करने के बाद आपकी वो किसी ना किसी से सही हो जाएगी। अगर नहीं होती है तो आप आगे जो है सर्विस सेंटर में दिखा सकते हैं जाके। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस, ऐसे ही और भी वीडियोज़ देखने के लिए।